सोचो अगर कोई आदमी अपने ड्रीम प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हो और उसी ड्रीम प्रोजेक्ट के कारण उसकी मौत हो जाए तो ये कोई कहने की बात नहीं बल्कि एक सच्ची घटना है। और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ नॉलेजफुल पर्पस के लिए है, इसलिए इसको गलत मत लिया जाए। 24 साल के शेख इस्माइल का सपना था कि वो खुद का एक हेलीकॉप्टर बनाएंगे और 3 साल की कड़ी मेहनत के बाद उन्होंने एक हेलीकॉप्टर बनाया जो कि अफोर्डेबल होगा और साथ ही साथ में मेड इन इंडिया होगा। इस हेलीकॉप्टर को वो इंडिया को डेडिकेट करने वाले थे 15 अगस्त यानी कि इंडिपेंडेंट डे वाले दिन। लेकिन जब 10 अगस्त को वो इसका टेस्ट ले रहे थे तो इस हेलीकॉप्टर का टेल रूटर टूट के सीधा मेन रूटर में लगता है, जिससे पंखुड़ियां टूट जाती हैं और पंखुड़ियां शेख इस्माइल के लगती हैं और उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है।